दोस्तों, आप देख रहे हैं द क्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ आयुष। दिल्ली एनसीआर में अभी तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। ये झटके कुछ ही सेकंड्स के थे पर 3 से 4 बार आए थे। ये झटके की तीव्रता 4.6 बताई जा रही है। अब से कुछ मिनट 10 मिनट से 15 मिनट पहले भूकंप के झटके महसूस किए गए। लोग अपने घर से बाहर निकल कर आ चुके हैं। लोगों का कहना है कि ये भूकंप के झटके 3 से 4 बार उन्हें महसूस हुए। इसके साथ ही दिल्ली के अगल-बगल इलाके में भी इसके झटके महसूस हुए हैं। धन्यवाद, देखते रहिए द क्राइम टीवी।